जब आपके किसी भी फैन में खटर खटर का आवाज़ करे तो आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों ये हमारा क्रांति का स्टैंड फैन है, जो कि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेट करता है और दोस्तों 2 मिनट चलने के बाद ही दोस्तों हमारा जो मोटर है वह दोस्तों बंद हो जाता है। तो दोस्तों इसका पूरा कारण जानने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन के घंटे को ऑन कर लीजिए। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है दोस्तों, कैपेसिटर जो है वह 3 MFD का ही लगाया गया है। तो दोस्तों किसी भी स्टैंड फैन में खास करके दोस्तों क्रांति के स्टैंड फैन में 15 MFD का कैपेसिटर यूज नहीं होता है। और दोस्तों इसका जो कनेक्शन किया गया है वह भी दोस्तों कैपेसिटर का जो कनेक्शन है वह दोस्तों रॉन्ग किया गया है। तो दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, हमारे चैनल पे इसी प्रकार का वीडियो अपलोड होता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर